Hello friends, this is Dr. Sukhmeet Kalsi, your mind crafting coach. I'm a corporate trainer, a consultant and a life and executive coach. I help people work on their mindset, get over their limiting beliefs and move on to the next level in life and thereby creating a powerful presence for themselves. Yes friends, let me tell you, all of us want to have a role model for ourselves, and the role models that we want to have for ourselves are who's who of the industry. And we want to so model them in whatever they do, in the way they learn and they grow, right? So I want to introduce you a person who is a live example of how mindset and beliefs can change their own world as well as the world of the people and the lives of people associated with them. This is Mr. Santosh Pandey, who is ideally just a 7th pass dropout by education, and from a bookseller, this man has turned into an author of 3 books. Can we even imagine that? How many of us have that passion? How did I come in contact with him? Well, I'm talking about 10 years ago when I would want books for my child. I always believe readers are leaders. So I would go to fetch books and this man would always tell me, ma'am, aaj book nahi hai, main aapko manga ke dunga. So many years ago, he would make that extra effort and get that book for me. In fact, he didn't know my name, so he kept my name ke Madam and Roald Dahl, because I used to ask for Roald Dahl books for my child that young. So he would actually go that extra mile to fetch that book for me and then call me up saying that ma'am, aapka book aa gaya, please le jaiye. How many of us take that extra effort to make a difference or to help other people in their lives? How many of us work with this passion? Ask yourself, are you one of them? He will tell you himself, how has he transformed his lives? I take a lot of brain reprogramming sessions wherein I talk about the mindset of people and how changing the mindset changes your entire world. So here he is. He will tell you about his story and his transformation. My name is Santosh Pandey. I was born in the Jaunpur district in a small village. सातवीं में पढ़ता था, शाम का समय था, मैं स्कूल से छुट्टा घर जा रहा था। घर पे पहुंचा तो देखा मेरी माँ मेरे मामा के घर पे गई थी, तो वहाँ से वापस आई थी और मेरी माँ और मेरी बहन दोनों आपस में बात कर रहे थे। माँ ने कहा हाँ, मैंने भी बोला उनको कि अभी वो बहुत छोटा है, अभी मुंबई जाने लायक नहीं है, लेकिन वो बोल रहे थे कि मुझे एक लड़के की ज़रूरत है। 6-7 महीने हो गया था, स्कूल का फीस भी नहीं भरा गया था, पढ़ाई में तो अच्छा था लेकिन एक हीन भावना रहती थी कि सभी बच्चों के बीच में जब स्कूल के मास्टर खड़े होकर नाम लेके बुलाते थे और मैं खड़ा होता था, बोलते थे कि तुम्हारा 3 महीने फीस नहीं आया है, और ये सब सोच रहा था। तो एकाएक मेरे दिमाग में आया कि शायद भगवान ने मुझे कुछ अलग करने के लिए भेजा है, क्योंकि आज 15-20 दिन से मैं ये सब बातें सोच रहा हूँ और आज मुझे मुंबई जाने का एक चांस मिल रहा है। बताया था कि वहाँ से ये ट्रेन है, तो मैं मुंबई के लिए निकल गया और जैसे ही मैं जहाँ से बस पकड़ना था वहीं पर मेरा स्कूल था, वहाँ पर मैं पहुँचा तो मेरे साथ के जो बच्चे थे वो सब स्कूल की तरफ जा रहे थे, स्कूल के गेट की थे वो लोग अंदर जा रहे थे, और मैं देखा तो एकाएक मेरा वो बचपन का जो मन था ना, वो मुझे बोला कि अरे अभी स्कूल पढ़ना चाहिए। जैसे मैं थोड़ा सा स्कूल की तरफ बढ़ा, फिर मुझे पीछे ऐसा लगने लगा जैसे मेरी माँ मुझे दिख रही है, कि तकलीफें दिख रही है, परिवार की सब तकलीफें दिख रही हैं। फिर मैंने अपने आप को मजबूत किया और वहाँ से स्टेशन के लिए निकला, मुंबई आ गया। 15 दिन से बैठा था, जब कुछ काम नहीं कर रहा था, मैं सोचने लगा कि मैं यहाँ बैठने के लिए तो नहीं आया हूँ। जिनके साथ मैं रहता था उसी बिल्डिंग में नीचे एक रहते थे जो कि इंजीनियर थे। दूसरे दिन मैं उनके साथ में उनकी कंपनी में गया, देखा वहाँ पे पानी की जहाज की बैटरी बनती थी, तो वो बैटरी का जो पार्ट होता था जिसमें पूरा सेट किया जाता था वो लगभग मुझे लगता है 40-45 किलो का होता था। तो उठा के मुझे अंदर से बाहर रखना रहता था, जो बना हुआ नहीं रहता था उसको अंदर करना था, जो बन जाता है उसको बाहर करना था। लग गया लगभग एक 2 महीने वहाँ पे काम किया, तो भैया को लगा कि नहीं इसको बहुत ज्यादा मेहनत पड़ रहा है, तो उन्होंने बोला नहीं तुम काम छोड़ दो अभी। एक बार मैं उनके साथ चर्चगेट गया था, तो वहाँ मैंने देखा कि किताब वाले सड़क पे ही किताब लगा के बेचते हैं, उनको ही भैया किताबें देते हैं। मैं सोचने लगा कि जो किताबें किताब वाले को 10 रुपए में देते हैं और किताब वाला उसको 15-20-25 में बेचता है, अगर मैं खुद इसको स्टार्ट करूँ तो क्या और अच्छा रहेगा। तुरंत मैंने उनके घर में जो बुक रखा हुआ था उसको बंडल बांधा। सांताक्रूज में वाकोला ब्रिज पे एक बस स्टॉप है, बस स्टॉप के बाहर मुझे ब्रिज पे जगह खाली दिखा और मैंने वहाँ पे किताबों को लगा दिया। शाम को जब वो अपने घर से निकले तो जा रहे थे, तो देखा कि रास्ते में मैं ब्रिज पे जमीन पे बैठा हुआ हूँ किताब लेके। बोला अरे इधर क्या कर रहे थे सुबह से? मैंने उनको बताया भैया यहाँ पे सुबह से बैठा हूँ, बहुत सारे लोग आए किताब का नाम पूछ के गए और मैंने 70-80 रुपए का किताब भी बेचा है। बोला ठीक है, अच्छा तुम ऐसा करो, कल से
डायरी लेके आना और लोग जो किताब बोलेंगे वो किताब का नाम लिख लिया करो, फिर बाद में दूसरे दिन मैं ला के दूंगा, फिर उनको किताब दे दिया करो। इसमें एक दिन बारिश होने लगा, मैंने जो जमीन पे किताब लगाई थी उसके ऊपर जो प्लास्टिक फैलाया था, प्लास्टिक उड़ के नाले में चला गया, नाले के बीच से ही नाले पे कूद गया। और कीचड़ था अंदर, कैसे भी करके मैं प्लास्टिक लिया, वहाँ से प्लास्टिक लेके आया, फिर वो बुक के ऊपर पूरा डाला। एक आदमी बस स्टॉप पे खड़ा था, वो मेरी ये जो मैंने किया मेरी गतिविधियाँ वो देख रहा था। वो आदमी मेरी पीठ ठोक के बोला कि जिस चीज को तू इतना महत्व दे रहा है ना, आने वाले समय में तेरे लिए बहुत कुछ करेगी। एक साल के बाद मुझे लगा कि अभी मुझे अपना खुद का शुरू करना चाहिए। दूसरे दिन सुबह मुझे समझ नहीं आया मैं क्या करूँ, क्योंकि मेरे जेब में 30 रुपए, शुरुआत कैसे करूँ। रास्ते में मुझे एक रद्दी की दुकान दिखी, तो मैंने वो 30 रुपए में 20 रुपए दे के उनसे 6 किताबें खरीदी, चर्च गेट के लिए निकल गया और जाके वहाँ वो 6 किताब एक बुक वाले को 300 रुपए में बेचा। फिर वो मेरा चालू हो गया, सुबह निकलता था, शाम तक गली गली घूमता था, जो भी रद्दी की दुकानें होती थी किसी के यहाँ 2 किताब 1 किताब 4 किताब ऐसे खरीदता था। और 10 दिन में वो जो मेरे जेब में 30 रुपए था वो 5000 रुपए हो गया। 2000 रुपए अपने घर पे भेजा माँ को, और वो पैसा जो भेजा था वो मुझे अगर 2 करोड़ भेजूँ तो उतना खुशी नहीं होती है जितना उस समय पहली बार 2000 भेजा था तो मुझे मिले थे। एक दिन मैं जा रहा था जुहू, अच्छा एरिया था, तो मुझे लगा कि वहाँ जो रद्दी वाले होंगे उनके पास अच्छी किताबें आती होंगी। इरला सोसाइटी रोड पे एक होटल है, पॉपुलर होटल, तो होटल के पास मुझे बहुत सारी पब्लिक दिखी, तो मेरे मन में आया कि अगर मैं यहाँ पे किताब फैला के बैठता हूँ तो अच्छा धंधा होगा। जैसे मैं वहाँ किताब लगाने के लिए आया, पान की दुकान में उसमें बैठी थी मौसी, वो बाहर निकली और चिल्लाने लगी, नहीं इधर नहीं लगाने का, इधर बुक लगाने का, भाग भाग। ठीक है मौसी, ऐसा करता हूँ आज तो बुक लगा दिया हूँ, आज बैठता हूँ और कल से नहीं आऊंगा। फिर मैं उनके पास गया, जरा मुझे 5 पान बांध देना। जीवन में उस दिन मैं पहली बार पान खाना शुरू किया और मैंने उनसे 5 पान लिया और 5 पान कुछ वही आधे घंटे गया। फिर गया, मतलब मुझे 5 पान और देना। ऐसे धीरे धीरे 9 बज गया रात का, तो मैं वापस फिर गया पान की दुकान पे और उनको बोला 10 पान बांध देना मौसी। उन्होंने 10 पान बांधा, तो बोला अच्छा ठीक है मौसी अब जा रहा हूँ, तो कल से आना नहीं है। तो उन्होंने बोला अरे नहीं नहीं ऐसा नहीं, मैं इसलिए बोला ना कि आजकल सब लोग अच्छे नहीं होते, तू बहुत अच्छा लड़का है, तू आराम से यहाँ बैठ, कोई दिक्कत है बता। दूसरे दिन से फिर मेरा वहाँ पे दुकान लगना शुरू हो गया। धीरे धीरे भगवान की कृपा थी, ग्राहक भी मेरे पास बढ़ते गए और जो भी मेरी छोटी मोटी जरूरतें थी वो भी पूरी होने लगी। घर पे जो एकदम अभाव था वहाँ पे भी सब कुछ अच्छा हो गया। भाई जो छोटा था वो भी पढ़ाई करके अभी आज वो इंजीनियर है, अच्छे लेवल पे है, वो भी अपने उस पे आ गया। तो मेरे हाथ में हरबंश राय बच्चन की एक किताब आई थी जिसका एक लाइन मुझे आज भी याद है। उन्होंने लिखा था, मदिरालय जाने को घर से चलता है पीने वाला, किस पथ से जाऊं असमंजस में है वो भोला भाला, अलग अलग पथ बतलाते सब लेकिन मैं बतलाता हूँ, राह पकड़ तू एक चला चल पा जाएगा मधुशाला। मुझे ऐसा लगा जैसे ये लाइन आज मेरे लिए ही बोला जा रहा है। जो भी मेरे दिमाग में आता था किताब के बारे में उसको मैं ज्यादा सोचता नहीं था। फिर मैं वापस गांव गया, मेरे घर पे जो भी हिंदी की धार्मिक किताबें हैं जैसे रामायण गीता ये सब 250-250 किताबें हैं, पुराण वेद, तो मैं पढ़ने लगा। और जैसे जैसे मैं पढ़ते गया ना, मुझे एक करेक्टर है रामायण में रावण, उसको कुछ ज़्यादा ही वो दिखने लगा, क्योंकि वाल्मीकि रामायण में भी राम की प्रशंसा की गई है, रावण की भी प्रशंसा की गई है, लेकिन रावण के बारे में कुछ ज़्यादा डिटेल नहीं था। रावण में कुछ अलग दिखने लगा कि भाई कुछ तो है, लेकिन रावण में ऐसी क्या क्वालिटी थी कि वो कुछ भी बोलता था तो सब लोग सुनते थे, जो भी अनार्य थे उस समय के। मैं उसके ऊपर लिखना शुरू किया और 3-4 महीने मैंने हिंदी में रावण पे किताब लिखी, उसको ट्रांसलेट कराया इंग्लिश में। और जब ट्रांसलेट हो गया मैंने एक पब्लिशर से बात की और पब्लिशर ने हाँ बोल दिया कि हाँ मैं पब्लिश करता हूँ। तो मेरे एक कस्टमर आ गए, उन्होंने अपना कार्ड निकाला और मुझे देखते हुए कहा कि मैं मिड डे से हूँ और तुम्हारी स्टोरी बहुत इंस्पायरिंग है, जब तुम्हारी किताब कम्प्लीट हो जाएगी तब मुझे बताना। जैसे ही मैंने अपनी किताब पब्लिश के लिए दी, मिड डे में पेपर में आने के बाद मेरी किताब पब्लिश हुई। और मेरी एक किताब है, एक किताब आते ही दूसरे दिन से सभी न्यूज पेपर वाले न्यूज चैनल वाले कम से कम 1 महीने तक कंटिन्यू कोई ना कोई मेरी दुकान पे आता था और चालू रहता था मेरा। धीरे धीरे मेरी ये किताब जो मैंने रावण पे लिखी है बहुत चर्चित हुई लगता है। लेकिन लोग बोलते हैं कि तुम यार समाज के लिए एक प्रेरणा के स्रोत हो। आज अच्छे पढ़े लिखे लोग अगर उनको एक लेटर लिखना होता है तो उनको सोचना पड़ता है क्या लिखूं, और तुमने 500-700 पेज लिख दी, बहुत बड़ी बात है। उसके बाद लिखने के बाद तुमने हिंदी में लिखा और हिंदी में लिख के इंग्लिश में ट्रांसलेट करा के फिर पब्लिश किए। लोगों का जिस तरह से मुझे सम्मान मिल रहा था मेरा आत्मविश्वास और बढ़ते गया। और एक चीज़ और मैंने देखा है कि जब भी जीवन में परेशानियाँ आती है ना, उस समय आदमी को तुरंत सोचना चाहिए कि अगर परेशानी आई है तो कुछ न कुछ बड़ा मेरी लाइफ में होने वाला है। जो भी बच्चे MBA कर रहे हैं या पढ़ाई कर रहे हैं, बाजू में बहुत सारे कॉलेज हैं, वो मेरे पास आते थे और मुझे आधे घंटे 20 मिनट 25 मिनट बात करते थे। वो लोग बोला करते थे कि नहीं देखिए बात पढ़ाई की नहीं है, बात यह है कि जब भी हम लोग कॉलेज से निकलते हैं और कुछ अंदर से ऐसा रहता है निगेटिविटी आती है तो आपसे बात करने के बाद एक साहस मिलता है, मैं इसलिए आपसे बात करने आता हूँ। एक दिन ऐसे मैं बैठ के सोच रहा था कि आज लगभग 10,000 से 15,000 लेखक हैं, उन्होंने किताबें लिखी है, उनकी किताबें ऑनलाइन तो दिखती है लेकिन ऑफलाइन नहीं दिखती है। क्यों न मैं ऑफलाइन मार्केटिंग शुरू करूँ, क्योंकि
20-25 साल से मैं किताब के लाइन में हूँ। 100 से 150 किताब वाले मुझे जानते हैं, मैं उनकी किताबें हर दुकान पर रखवा दूंगा। वहाँ पर किताब रखवाने के बाद 2-3 महीने में जितना सेल होगा मैं उनको पैसा दे दूंगा और एक करने का मैं अपना एक चार्ज लूंगा। जैसे ही मैं ये सोच ही रहा था कि तभी एक ऑथर आ गए अपनी किताब रखवाने के लिए मेरे पास। मैंने उनसे बोला कि आप मेरे साथ पार्टनरशिप में काम करेंगे क्या? वो बोले क्या है, तो मैंने उनको पूरा प्लान बताया। उन्होंने बोला अच्छा ठीक है, क्या करना है? मैंने उनको पूरा प्लान बताया, उन्होंने फेसबुक पे एक पेज बनाया और पोस्ट कर दिया। दूसरे दिन 2 लेखक का मैसेज आया कि मुझे आपके काम में इंटरेस्ट है, आप अपना पैकेज बताइए कैसे करना। तो मैंने उनको बता दिया कि 15,000 रुपये मेरा चार्ज है और मैं 100 से 150 दुकानों पर किताब रखवाऊंगा, 3 महीने में जितना सेल होगा उसका आपको पेमेंट मिलेगा, बाकी आपका किताब वापस हो जाएगा और अगर आपको आगे करना है तो आगे भी कर सकते हैं। दूसरे दिन 2 लोगों ने 30,000 रुपये डाल दिया, 15,000। तीसरे दिन फिर 2 का आ गया 30,000। चौथे दिन 1 का 15,000 आ गया। मतलब मैंने काम शुरू नहीं किया है, मेरे पास 75,000 रुपये आ गया। इरला में ही प्राइम मॉल है, वहाँ पे जाके मैंने एक ब्रोकर पकड़ा और उससे बात किया कि मुझे एक ऑफिस लेना है। 75,000 रुपये मेरे पास आया था, उसमें से मैंने 50,000 डिपॉजिट दे दिया, 1 महीने का भाड़ा दे दिया, तो भी मेरे पास 20,000 रुपये के आसपास बचा था। उसमें से मैंने 6,000 कुर्सी और सब लेके ऑफिस चालू कर दिया। 1 साल में मेरे पास 135 ऑथर का काम आया, मार्केटिंग का। 1 साल में ऑथर का काम आया तो ऑथर आके मिलते भी थे, तो उनसे बात करते करते मुझे लगा कि बहुत सारे ऑथर हैं जिनके पास है लेकिन वो मार्केट में आ नहीं पा रहा है, उनकी किताबें मार्केट में दिख नहीं रही है। तो मैंने पब्लिशिंग हाउस चालू कर दिया। लगभग आज 7-8 ऑथर का काम मेरे पास आया है प्रिंटिंग का, जिसमें 2 बुक मैंने लॉन्च भी कर दिया है। तो जब आप अलग अलग चीजें सोचते हो तो आपका जो जिम्मेदारियां हैं वो बढ़ती हैं और आपका आत्मविश्वास बढ़ता है और आपको लगता है कि मुझे कुछ करना चाहिए। ये सब चीजों से एक सीख मिलती है और हम लोग आगे बढ़ते हैं। सो फ्रेंड्स, हाउ वाज इट? वाजंट इट माइंड बॉगलिंग टू सी व्हेदर देयर इज अ विल देयर इज अ वे, हाउ अ माइंडसेट, अ चेंज, अ होप इन लाइफ कैन चेंज योर एंटायर वर्ल्ड? देयर इज नेवर नथिंग दैट यू कांट डू। हाउ वी कीप ब्लेमिंग आवर सर्कमस्टेंसेस and we don't get over it. Here is a live example that you just heard. When he can do it, why can't you and I do it? Why can't all of us do it? Let's inspire each other. Let's make a difference in each other's life. If you can't do it, I'm there for you. I will help you. If you are really inspired by this story, please do give me your feedback about this. I would love to help you on any of your issues in case you have, or you want to work on your goals and go ahead, go to the next level in life. Please do get in touch with me. And that's all for today. Thank you so much. Signing off, Dr. Sukmeet Kalsi, your Mindcrafting coach. Please do like, comment and share the post.